हेलो फ्रेंड्स, नए वाले किटबिट टूल से कनेक्टर कैसे बनाते हैं दिखाते हैं आपको आज। इसमें काफ़ी अच्छा फीचर दिया हुआ है ये केबल्स को खींचने के लिए। हाथ से खींचने की ज़रूरत नहीं होती इसमें। यहाँ पे लॉक अनलॉक का बटन दे रखा है इस पे। इसको अनलॉक कर दिए हम लोग। ये काट चुके हैं इसको। तो नॉर्मल स्टैंडर्ड कोड है, वो कोड बना लेते हैं। ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट के साथ ब्लू, ब्लू कर दिया, ब्लू वाइट के साथ ग्रीन, और आखिरी बचा हुआ अपना ब्राउन वाइट ब्राउन। जो एक्सेस वायर काट लेते हैं। ये अपना RJ45 कनेक्टर है डीलिंग का, इसके अंदर मूव कर दिया। आगे देख लेंगे केबल्स पर पहुंची कि नहीं पहुंची। इसमें दे रखा ऊपर RJ45 के लिए वाला, इसके अंदर लगाया अपन ने और इसको पंच कर दिया। पंच काफ़ी ही प्रॉपर तरीके से हो रहा है इसके अंदर, और ये नॉब से पूरी अंदर जा रही है। एक तो अपन ने एक तरफ का मुंह बना दिया, और सेकंड साइड का एक मुंह बनाते हैं अपन ये। हल्के से काट दिया, यहाँ पे पुश किया, जोर से खींचा तो क्या होगा, बाहर रह जाएगा। थोड़ा हाथ कम दुखेंगे इसको यूज़ करने में। यहाँ पे ये काट चुके हैं, यहाँ पे भी हम सेम कोड ही बनाएंगे। सबसे पहले सारे वायर को अपन सुलझा देते हैं, ट्विस्ट हो रखे हैं उसकी वजह से। ऑरेंज, ग्रीन, ब्लू और ब्राउन, ये 4 कॉम्बिनेशन होते हैं इसके। दोस्तों हमें सब्सक्राइब जरूर कीजिए और शेयर जरूर करिए इसको। ऑरेंज वाइट ऑरेंज, फिर ग्रीन वाइट, फिर ब्लू वाइट, ब्लू और ब्लू वाइट, फिर ग्रीन, और आखिर में ब्राउन वाइट और ब्राउन। अभी यहाँ पे जो एक्सेस वायर है उसको फिर काट लेते हैं। ये अपना RJ45 से कनेक्टर है, दोनों एंड पे लगा दिया अपन ने। देख लेते हैं अच्छे से, आगे पूरे वायर आएंगे आए, और फिर वही तरीका से ये वाला कनेक्टर पास थ्रू के अंदर, पास थ्रू कनेक्टर में काम आता है। और पुश किया अपन ने, इससे कनेक्टर काफ़ी लाजवाब बन रहे हैं अपने। थैंक्स दोस्तों, शेयर करिए।